ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد دنیا میں بندے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشے کے موافق بننا یہ ہے اس کا صالح ہونا. اللہ کا ہر بندہ اللہ کے منشے کے موافق ہو جائے اختیاری امور میں اور انسانی صفات میں, غیر اختیاری امور میں اللہ کے منشے کے موافق ہو, تندرست ہونا, بیمار ہونا, زندہ ہونا, مردہ ہونا, غنی ہونا, فقیر ہونا, خوش ہونا, غمگین ہونا, غیر اختیاری امور میں تو اللہ کے منشے کے عین موافق ہے. امتحان جس چیز کا ہے کہ اختیاری امور میں اور صفات میں, کوالٹیز میں, وہ اللہ کے منشے کے موافق ہو جائے, اس کا نام صلاح, اور اللہ کے منشے کے موافق نہ ہو اس کا نام فساد ہے. فاسد انسان اور صالح انسان, منشے کے موافق ہونے میں نہ ہونے میں دو چیزیں ہی اصل رکاوٹ ہیں ساری دنیا میں, ایک نفس ہے اور دوسرے شیطان. نفس اور شیطان یہ دونوں ہیں انسانیت کے اصل دشمن. محمد عمر فاروق پوری رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اصلاً دیکھا جائے تو ہمارے دشمن کوئی غیر نہیں, غیر مسلموں میں بھی کوئی دشمن ہمارا نہیں, کیوں سمجھتے کہ غیر مسلموں میں بھی وہ نفس ہی ہے جو ہمارے ساتھ دشمنی کرا رہا ہے, وہ شیطان ہی ہے جو ہمارے ساتھ دشمنی کرا رہا ہے, ان کی ذاتی شخصیات جو ہے نا وہ دشمن نہیں, اصل نفس ہے. تو نفس میں جو بگاڑ کا مسئلہ ہے وہ, اور شیطان کی طرف سے جو شرارت کا مسئلہ ہے وہ جو ہے ایک وقت نہیں ہوتا, ہر وقت ہی رہتا ہے, ایک راستے سے نہیں رہتا, ہر راستے سے رہتا ہے, ایک ذریعہ اختیار نہیں کرتا, وہ بہت سے ذرائع اختیار کرتا ہے, خفی بھی, جلی بھی, ہوشیاری کے ساتھ, غیر ہوشیاری کے ساتھ. ان کی جو شرارت ہوتی ہے دونوں کی بھی, شخصیت کا جو نفس ہوتا ہے وہ اپنے اعتبار سے خاص فہم رکھتا ہے, اور جو شیطان ہے جو اس کے چیلے ہیں وہ بھی شخصیت کے اعتبار سے خاص رویہ اختیار, روش اختیار کرتے ہیں. مثلا کوئی تبلیغ والا ہے تو نفس شیطان اس میں غیر تبلیغ کے راستے سے نہیں آتے, تبلیغ کے راستے سے آئیں گے. کوئی علم والا ہے, اہل علم میں سے ہے تو نفس شیطان علم کے راستے سے آئیں گے. کوئی عبادت کی لائن میں زیادہ ذوق و شوق رکھتا ہے تو عبادت کی لائن سے آئیں گے. کوئی مشیخت کی لائن سے مناسبت رکھتا ہے تو مشیخت کی لائن سے آئیں گے.
न इसमें शेख छूटता, न इसमें आलिम छूटता, न इसमें आबिद छूटता और न इसमें दाई छूटता, कोई नहीं छूटता इसमें। असल में उन दवाइयात फासिदा को मकाइद नफ्स कहा जाता है कि जिसकी वजह से जो आदमी की जो पर्सनालिटी है वो मुतासिर हो। नफ्स कहते हैं उसको असल में। वैसे ये बनता है मादे से, आग पानी मिट्टी हवा से जो मादा मरकब होता है उससे नफ्स बनता है। और मादे के अंदर कसाफत है, तो ये मादा अपने साथ जो गुबारात और हवायात रखता है उसी का नाम रजाइल है। ये हिर्स है, ये हसद है, ये किब्र है, ये नखवत है, ये रिया वगैरह वगैरह, ये सब जो है ना ये मादे की खसूसियात है, मादे में कसाफत है, पानी की खसूसियात है, ये हवा की खसूसियात है, ये आग की खसूसियात है, ये मट्टी की खसूसियात है। मट्टी में और पानी में और हवा में और आग में उनको मरकब करके जब उसका मटेरियल बनाया गया, तो आपने देखा होगा कि जब आटे को गूंद के रखते हैं उसमें खमीर पैदा होता है तो उसी में से बबल निकल के चलते रहते हैं, वो ही है नफ्स। नफ्स के असरात हवायात नफ्स कहा जाता है। अम्मा मन हाफा मकाम रबी वना नफ्सा अनिल हवा, वो जो है मौके मौके से पैदा होते रहते हैं और ये हर एक के साथ। अरे इससे कुश्ती तो है उम्र भर की, इससे कुश्ती उम्र भर की है। इसलिए किसी मोमेंट पे जाके, किसी मकाम पे जाके आदमी अपने को फारिग नहीं समझ सकता और अपने को बेनिगरान नहीं रख सकता। किसी न किसी को अपना बड़ा मान के उनकी सरपरस्ती में रहना। जो आदमी सोचे कि मैं बूढ़ा हो गया मेरे को क्या जरूरत है, जो आलिम सोचे कि मैं तो बहुत बड़ा आलिम है दिन हूं मेरे क्या, जो शेख सोचे कि मैं खुद ही शेख हूं बहुत लोगों को मैं मुरीद कहता हूं मुझे क्या जरूरत है, कोई उसका निगरान नहीं है। मंदा शेख लहू पर शेख हूं शेखा, सूफिया ने खामोखा नहीं फरमाया। जिसका कोई शेख नहीं होता तो उसका शेख है वो उसको नहीं पता है, बाद मरतबा अनजान शेख भी होता है। मिल्ला शेख लहू फशेख शैता, जिसका शेख नहीं उसका शेख शैता। जितने दर्जे की सलाहियत वाला आदमी है उतने दर्जे के फड्डे में पड़ता है जाकर। जितने बड़े बड़े लोग गुमराह करने वाले पैदा हुए, अइम्मा मुज़िल्लीन जिसको कहते हैं, अइम्मतु बदाल, चाहे इस्लाम के अंदर हो या इस्लाम के बाहर हो, उन्हें इस्लाम के नाम लेकर हो या इस्लाम का नाम लिए बगैर हो, गुमराह फिरके पैदा हुए, गुमराह फिरकों के इमाम पैदा हुए, अकीदों में पैदा हुए अकलियात में आने की वजह से, गैर अकीदों में पैदा हुए फिस्क व फुजूर के गालिब होने की वजह से, ये जितने भी पैदा हुए हैं इनका कोई निगरान नहीं था। असल बात यह है, ये मतलब नहीं कि वो नेक नीयत नहीं थे काम शुरू करते वक्त, ये नहीं है कि वो मेहनत नहीं करते थे, ये नहीं है कि वो काबिल नहीं थे, बहुत काबिल थे। एक साहब ने लिखा है कि अगर मौलाना अहमद कादियानी दावे नबूवत न करता तो मुजद्दिद जरूर कहलाता। मालूमात की कमी थोड़ी नहीं हो, बेशुमार किताबें लिख डाली। जितने भी बड़े बड़े फिरके के बानी पैदा हुए, ये फिरके के बानी जो हैं ये बहुत बासलाहियत लोग थे, इल्म की कमी नहीं थी वहां पे। फनाइयत नहीं पैदा हो सकी,
क्योंकि निगरानी का लाजमी नतीजा है। क्या हुआ? गर्म करने के लिए और आशा है या सत्तारी के लिए? हजरत जलालाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि शैतान आलिम भी और आरिफ भी, शैतान आलिम भी और आरिफ भी, सिर्फ आशिक नहीं था, इश्क नहीं था वहां पे, क्योंकि हुब में अंधापन है, हिदायत फनायत, हुब के शय यौमे व युसी। और फरमाया कि मारिफत का यह हाल था उसकी कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने उसे फरमाया कि जब मैंने तुझे हुक्म दिया था तो तूने क्यों सजदा नहीं किया, तो उसने कहा ना खैरुम मिन्हु खलक्तनी मिन नारि व खलक्तहु मिन तीन वगैरह वगैरह। तो उसके बाद जब अल्लाह ने फरमाया कि निकल जाए यहां से तू मर्दूद है, तो उसने कहा था कि खाला फबीमा अगवई तनी, قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم। आपके गुमराह करने की वजह से मैं कसम खा के कहता हूं कि मैं सीधे रास्ते पर बैठ जाऊंगा जाकर। गुमराह मैं नहीं हुआ, ये तो प्लानिंग तुम्हारी थी। चूंकि फाइल जो है ना एक ही है पूरी दुनिया कायनात में, फाइल एक ही होता है। खैर और शर मखलूक की नस्बत से है, खालिक की नस्बत से खैर ही खैर है। जैसे बैतुल खला बनाना जो है ना, वैसे फिर नफसी बैतुल खला कोई अच्छी चीज नहीं है, मगर मकान बनाने की नस्बत से खैर ही खैर है, नहीं रहा तो मकान खराब, बेकार मकान। मगर कोई ऐसे मैं तो बोला ऐसी चीज थोड़ी है कि उसकी वजह से मकान के एतबार में तो नहीं, तो बहुत बड़ी चीज है, वो मकान से भी बड़ी चीज है। फबीमा हुए थे नहीं, आपने इसमें क्यों मुझे गुमराह किया है, इसलिए मैं बता रहा हूं एक बात। अपनी रिवायत में फाइल कौन है वो देख रहा था, और शैतानत यही है कि बेअदबी, जहां बेअदबी जाहिर होती हो वहां पर निस्बत अल्लाह की तरफ की जाए। फाइल तो अल्लाह पाक है, जिम्मेदार तो इन्हें है इख्तियार के मौजूद होने की वजह से, लेकिन खुद उस इख्तियार के अंदर मशीयत तो वो भी ऊपर से आई हुई है, तकदीरी निजाम सामने आया। मगर अदब यही है कि निस्बत उधर नहीं करना। और आदम अलैहिस्सलाम भी आरिफ थे, तो जब उन्होंने दाना खा लिया और अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया कि ये भी तो उतरो, चलो जाओ यहां से भागो, तो उन्होंने कहा कि रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ये नहीं कहा कि ये अल्लाह ये तो आपने किया है, ये तो आपकी प्लानिंग है, आपने खिला दिया, आपने बुला दिया। उन्होंने बुला दिया तो भूल गए, उनको उन्होंने याद रखा होता तो याद रह जाता। नसी आदम, आदम अलैहिस्सलाम भूल गए, कुरान पाक में सारा के साथ है, उन्होंने फरमाया कि नसी आदम फनसी जरूरियत, तो आदम भूले हैं इसलिए उनकी औलाद भी भूलती है। इसीलिए अरबी का मसल, अरबी का यानी मसल, अरबी की मसल मशहूर है, अव्वलुन्नास अव्वलुन्नास, लोगों में जो पहला है वो भूल में भी पहला है। बात का नास भूलने के माना में है, पहले नास लोगों के माना में, अव्वलुन्नास अव्वलुन्नास, मुफीदुत तालिबीन का पढ़ाई। आदम अलैहिस्सलाम भी आरिफ थे, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम आशिक थे, और इश्क में अदब है, फनाइयत है, और अदब में निस्बत जो है ना
ये नहीं करना है कि यार अल्लाह ये सारा इधर से उधर से हेरा फेरी करके देखे तो आप ही निकलते पीछे। हम क्या करना, आप ही का था ये निजाम, उनका निजाम था, बल्कि उन्होंने पहले ही डिक्लेयर किया था इन्नी जायदुन फिल अर्द खलीफा, मुझे जमीन में खलीफा बनाने का है। वो जन्नत में कहीं को रखे भाई, जब बनाए थे आपके उठा के वहां रखने क्या बात थी। तो प्लान तो उन्होंने पहले डिक्लेयर कर दिया था कि मुझे जमीन पे भेजना है। तो आदम अलैहिस्सलाम खूब जानते थे, और आदम अलैहिस्सलाम इस हकीकत को जानते थे, ये बाद में जाहिर भी हुआ है एहतज्जा आदम और मूसा वाली रिवायत में, मिश्कात शरीफ में जो है कि मूसा अलैहिस्सलाम की आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई आलम बरज़ख में। आदम मूसा अलैहिस्सलाम अब्बा से मुलाकात करने के बाद बाबा की तारीफ करे, अल्लाह आप पहले आदमी हैं, आप पहले पैगंबर हैं, अल्लाह ने आपको अपने दस्ते कुदरत से बनाया, दरमियान में वास्ता नहीं है, ये है वह बस, आप पर यह एहसान किया यह एहसान किया, फिर आपसे आपकी बीवी को बनाया, फिर उसके बाद आपको जन्नत में रखा, और जन्नत में हर किस्म की नियमत थी, इससे इतना बड़ा आपके साथ एहसान हुआ, सलूक हुआ, आपको एक काम अल्लाह में लगा है वो गड़बड़ हो गया। एक ही काम था कि ला तक़रबा हाज़िहि शजरा, इस दरख्त के करीब मत जाओ। ये हजरत ये क्या हो गया बाबा जी, ये क्या हो गया, ये पूछा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब में ये बात फरमाई कि तुमको ये बात कहां से मालूम है, ये किस्सा कहां से मालूम हुआ, कैसा हुआ है, तुम तो कह नहीं हो, पता है तौरात उसमें नाजिल हुई, तौरात में कहने के तौरात कब लिखी गई। तो आदम अलैहिस्सलाम अपनी बात के इस्तिनाद की तरफ, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बात के इस्तिनाद में ही उलझे हुए हैं, इन्हें अपनी बात को अथेंटिक बताने के लिए पक्की बात बता रहा हूं मैं आपको, अभी तक हुआ कहने के तौरात तो तुम्हारे पैदा होने से भी 2000 साल पहले लिखी हुई है, अल्लाह पाक ने तौरात को आपके पैदा होने से 2000 साल पहले लोहे महफूज में लिखा है। कहेंगे अच्छा हाँ उसमें है ये, कहेंगे हाँ। तो कहेंगे बेटे ये बताओ कि जो चीज मेरे पैदा होने से 2000 साल पहले लिखी गई थी, डिसाइडेड थी, उसके खिलाफ कैसे हो सकता। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एहतज्जा आदम मूसा, हुज्जत में गालिब आ गए आदम मूसा पर, मूसा अलैहिस्सलाम शर्मिंदा होकर खामोश हो गए। तो जब बरज़ख में मामला तय हो जाने के बाद का मरहला आया तो हकीकत हाल जाहिर फरमा दी आदम अलैहिस्सलाम, लेकिन आदमियत यह है कि आदमी अदब की निस्बत अल्लाह पाक की तरफ, हर वो चीज जिसकी जिसकी निस्बत अल्लाह की तरफ करने से अदब मलूज होता हो वो अल्लाह की तरफ किया जाएगा। बात याद आई असल में, सोच में हूं कि बोलू ना बोलू, खवातीन में बैठी हुई है, मसला खवातीन से मुताल्लिक नहीं है वो, लेकिन हामिल है थोड़ा। कुछ ऐसे बातें जो तसव्वुफ में निकात से मुताल्लिक होती हैं, मारिफत से मुताल्लिक होती हैं, वो आमतौर पर सुनने सुनाने में आती नहीं है। अगर दिमाग उधर चला बयान में तो चाहती है कि कान पर डाल दिया जाए कि दिन काम आएगा, इसलिए ऐसा होता है। या फत्तकून जो है एक और एक आयत ऐसी है, उसकी तफसीर में मोहिद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह ने यह फरमाया कि तू मेरे को बचा मैं तेरे को बचाता हूं, तू मेरे को बचा मैं तेरे को बचा, मतलब क्या है कि मेरी तरफ फेल तो मेरा होगा और उसमें मेरी हिकमत होगी, और वो तुम्हारे एतबार से अलग निस्बत रखता है, मेरे एतबार से अलग निस्बत रखता है, लेकिन तू कोई बात मेरी तरफ ऐसी मंसूब नहीं करना जो तेरे एतबार से गलत होती है, तू मेरे को बचा इस मामले में। तो बड़ा नुकता है ये, और असल अदब पर मुश्तमिल है ये। इसलिए मेरे भाइयों और मेरे बहनों मेरे बुजुर्गों, निगरानी जो है वो हर एक की होनी चाहिए, और
कोई किसी का और हर एक का कोई मुशीर हो, मशवरा देने वाला हो। लोग कहा करते हैं कि वो पहले जमाने वाले बुजुर्ग तो रहे नहीं, वो अल्लाह वाले सब धंधे वाले हैं, आगे आते तो तुम कौन से सही हो, जैसे मुरीद वैसा पीर। अगर पीर बड़े शान का चाहिए तो मुरीद भी तो फिर बड़ी शान का रहा ना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से लोगों ने कहा कि हज़रत उस्मान, हज़रत उमर, हज़रत अबूबकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, हज़रत उस्मान के भी जमाने में शुरू के बड़े ऐसे तक ऐसा कोई इंतशार और खलफजार नहीं था कि ख्वाबों में ना आए। आपके पास मसला यह है कि ख्वाबों में ही आ रहा है। अच्छा बात, हजरत ने फरमाया कि उनके मुशीर हम थे, हमारे मुशीर तुम हो। उनके मुशीर हम थे, हमारे मुशीर तुम हो, तो फर्क तो रहेगा हालात में। ये फरमान ऐसे नहीं मिलते, वैसे नहीं मिलते, कोई बुजुर्ग होना, साहिब करामत होना, साहिब तसरुफ होना, वाकईतन बुजुर्ग होना। अरे हमने बड़े बुजुर्ग देखे हैं, अब उनके बाद क्या कोई जहन में आ सकता है। हमने तो फलां को देखा है, फलां को देखा है, फलां को देखा है। अरे तुम्हारा शाह अब्दाल हफ्ता फरमाया करते थे, सुना कि भाई लाइट चली गई, तो लाइट चली गई बोल के अंधेरे में बैठते हैं या मोमबत्ती जला लेते। ठीक है, होना चाहिए था लाइट लेकिन नहीं है, तो काम किससे चलाओ, मोमबत्ती से चलाओ भाई। ये क्या कि मोमबत्ती भी नहीं, अंधेरे में एक दूसरे को सर मार रहे। ऐसे बगैर मुर्शिद के नहीं रहना चाहिए, बगैर मुर्शिद के नहीं रहना चाहिए, चाहे कोई तबलीगी हो, चाहे कोई आलिम दीन हो, चाहे कोई खुद साहब शेख हो, चाहे शेख ही हो। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह आखिर वक्त तक किसी न किसी को अपना बड़ा मान के रहे हैं। हज़रत थानवी मुजद्दिद वक्त है। अताजी साहब के विसाल के बाद में फरमाया कि मैं हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह को अपने शेख की जगह पर तसव्वुर करता हूं और उनसे वैसा ही सलूक रखता हूं, लेकिन बाज़ाब्ता बैत नहीं हुआ क्योंकि मुरीदी के जो हकूक हैं वो अदा होने में कोताही का अंदेशा है। क्योंकि आजकल तो खैर हकूक ही मुतय्यन नहीं है, लेकिन वो जो सही किस्म के थे ना, फिर वो राइट्स भी वैसे ही थे, हकूक भी वैसे ही थे, फिर तो फिर जैसा मिला वैसे की कदर कर लो। हर जगह मौजूद है, न्यूयॉर्क में मौजूद है, अमेरिका भी खाली नहीं है, नहीं तो क्या आजकल वसाइल नहीं है इंडिया के, पाकिस्तान के, बांग्लादेश के, वसाइल मौजूद है, फोन है, रबता है, सब कुछ है, फासले कोई चीज नहीं रही। लेकिन ये क्या कि बगैर शेख के हैं, ये कौन सी अकलमंदी है, उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है जिसका कोई शेख नहीं है। क्यों, इसका मतलब ये कि उसको अपने दीन के बारे में वो केयरफुल नहीं है। इसका मतलब ये है कि वो अपने दीन के बारे में केयरफुल नहीं है, हसास नहीं है, सेंसिटिव नहीं है, खौफ में नहीं है वो। क्योंकि खौफ करने वाला पेशबंदी करता है, ये कायदा है, मन खाफा अदल जब हदीस शरीफ, जो अंदेशा करता है, खौफ करता है, वो रातों रात निकल के चलता है। और मन अदलज बलगल मंजिल, और जो रातों रात चलता है वो मंजिल पर पहुंच जाता है। अला इन सिलातुल्लाह गालिया, अला इन सिलातुल्लाह जन्ना, औ कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत डर रहना और ज्यादा सत्यनाश है मेरे भाइयों, अमली एतबार से कोताही में नहीं होता। ज्यादा सत्यनाशा होता है, अमली एतबार से कोताही में ज्यादा सत्यनाशा नहीं होता। चीज वहां का वहां रिपेयर के काबिल रहती है, अमली गड़बड़ में, इल्मी गड़बड़ में, फहम की गड़बड़ में, अना की गड़बड़ में, रूहानी अंदर के मामले में यह बहुत बड़ा सत्यनाशा है। यह रिपेयर के काबिल नहीं होती, मतलब रिपेयर मुश्किल तरीन चीज हो जाती है रिपेयरिंग। वैसे कुछ गुनाह में मुब्तला हो गए, गलती में पड़ गए, नेट पे बैठ गए, कुछ ऐसा हो गया, कोई मेल दिन देख लिया, कोई इधर कर लिया, मतलब ऐसी चीजें कोताही तो कोताही है, गलती तो गलती है, गुनाह तो गुनाह है। और आजकल तो गुनाहों से बचने का कोई एहतमाम ही नहीं रहा।
फतशाबा कुलूम वाली कुलूबहम वाली जो हदीस है ना, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए, उसके वो आहिस्ता आहिस्ता दाखिल होना शुरू हो गई उम्मत मुस्लिमा में, कि गाफिलों के साथ और आसियों के साथ में जब इज्तनाब नहीं किया जाता, बचाव नहीं किया जाता, माहौल में रहते हैं, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता एक एक छोटी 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 चीजों से इतना मानुस आदमी हो जाता है कि उसकी बुराई खत्म हो जाती है, तो वहां तक आके काफिरों के साथ में मिल रहा होता है आदमी। वो छोटे बच्चे गेम वगैरह खेलते रहते हैं तो देखा नहीं आप, यहाँ ऊपर आके मिल जाता है, फिर ऊपर आके मिल जाता है, एक लेन बंद हो गई, फिर दूसरी लेन बंद हो गई, फिर तीसरी लेन बंद हो गई। तशाबहत कुलूबहुम के लेवल हैं। कभी दिमाग में भी नहीं जाता होगा कि अखबार नहीं आना चाहिए, कभी कभी दिमाग में भी नहीं आता, हालांकि तस्वीरों से भरा हुआ है, तस्वीर हराम है, जहन से ही निकल गया। आलिम गैर आलिम, दीनदार गैर दीनदार, मुत्तकी परहेजगार, इदारे वाला गैर इदारे वाला, किसी के दिमाग में नहीं आता। तशाबहत कुलूबहुम कई जलवाई, मौलाना मसीहुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, जब कोई उनके पास में जाता था तो कोई न कोई हदीया या चीज पेश भी कर दिया, पेश फरमाया, मरहमत फरमाया करते थे। कभी नहीं भी फरमाया था, लेकिन बहुत मरतबा आदत बना ली थी अपनी। जैसे एक जमाने में हयातुल मुस्लिमीन को शाये किया था अपने पैसों से, अपने पास रखी रहती थी, जो आता था उसके हयातुल मुस्लिमीन देते थे। दारुल देवबंद के जो तलबा लंबी टोपी पहन के आते थे उनको गोल टोपी दिया करते थे, ये क्या पहना हुआ है, हजरत ने अपना मामूल बनाया था। आम लोगों को बिस्किट का एक पुड़ा दिया करते थे, कौन सी बिस्किट, वो अपने पास होती नहीं, छोटे बच्चे 3.5 रुपए में खाते थे, हाँ पार्ले बिस्किट, पार्ले बिस्किट का जो है ना एक पुड़ा जो आया उसको मेरे को भी दिया है कई मौके। तो वो पार्ले बिस्किट के ऊपर बेबी की तस्वीर है, छोटे बच्चे की तस्वीर होती है उसकी, छोटे बच्चे की, कोई औरत की नहीं होती, मगर हर बिस्किट के पूड़े पे उसके मुंह पे सफेद चिट्ठी लगा दे, चीर देते थे, हर बिस्किट के पूड़े पे सफेद चिट्ठी लगा के फिर देते थे। तकवा इसका नाम है, तात इसका नाम है, सलाह इसका नाम है। तो हम नहीं कर सकते, दिमाग में तो रहना कि सलाह क्या है, फसाद क्या है, वो भी नहीं है, और कर भी सकते क्यों नहीं कर सकते, मगर एक बात बता रहा हूं मैं, नहीं अमेरिका में तो इम्पॉसिबल है भाई, पास है। जो चीज इम्पॉसिबल है अल्लाह वो लगाता ही नहीं, वरना अल्लाह ताला जैसे ये जैसे वीजा मिलता है अमेरिका का, वैसे वीजा मिल जाता था मासियतों का, तो वहां क्योंकि इम्पॉसिबल है दिन पे चलना, लिहाजा एक ठप्पा ही मिले जाओ, इम्पॉसिबल तो नहीं कोई चीज, मगर मुश्किल जरूर है, बहुत मुश्किल है। और अल्लाह तबारक व ताला की सजा के निजाम में ये बात है कि इतना मुश्किल करना कि अमल पर नहीं रह सकना, ये सजाई निजाम का एक हिस्सा है, और सख्त सजाई निजाम का है। खाने की तंगी हो जाना, बीमारी में मुब्तला हो जाना, मुसीबत में फंस जाना, गम में आ जाना, ये बड़ी सजा में नहीं आता है। बड़ी सजा में ये बात आती है कि ऐसे मुश्किल हालात में बंदे को छोड़ दिया जाए कि खुदा के हुक्म को पूरा करने के मौकफ में ना रहे, और ये कुरान पाक में है, खाली बहुत दूर का इस्तिंताज नहीं है, बहुत दूर से कोई बात का नतीजा निकाला हुआ है, बहुत मोटा है। बस अलहुम अन अलकरियत अल्लती कानत हाज़िरत अलबहर, उस बस्ती के बारे में इनसे पूछो कि पता चला नहीं चला जो समंदर के किनारे रहती थी, कि उनके हालात जो है उससे सबक लेना चाहिए मुसलमानों को। ईद याद व नफिस सब्त, हफ्ते के दिन वो लोग तजावुज करते थे हद से ज्यादा, अल्लाह के हुक्म से आगे निकल जाते थे, सबकिन शुर्रा, जबकि उनकी मछलियां हफ्ते के दिन ही ऊपर आती थी। मछली का किस्सा आ गया, बांग्लादेशियों को तो खुशी हो जाए। इस्तातीम हमारे एक दोस्त वहां पर मिलवाकी में रहते हैं, बांग्लादेश के हैं,
वो कहते थे कि हम लोगों को मछली से इतनी मुनासिबत होती है कि हमारी अम्मा एक टुकड़ा मछली का काबी के कोने पे रख के बोलती थी कि ये पूरा खाना खाए तो ये दूंगी। तो हम पूरा खाना वो उस एक पीस के वास्ते खाते थे। इस्तातीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिहिम सुर्रा, उनकी मछलियां हफ्ते के दिन ऊपर आती थी और उसमें मना था उनको, क्योंकि उनके लिए हफ्ते का दिन इबादत का था। लातातीहिम, जब हफ्ता नहीं होता था तो नहीं आती थी। तो फिर वो करने क्या लगे थे कि दूसरे दिन रास्ता बना लेते थे मछली आने का, फिर बंद कर देते थे रात में, गड़े में मछली भर गई, दूसरे दिन उठा लिया, जुमा के दिन रास्ता बना दिया, छोटे छोटे कुंटे बनाते मछली। हमने भी बहुत पकड़ी है, बड़ी जगह में से छोटी जगह में मछली को लाने का एक तरीका है, फिर उसको बंद कर देते हैं, फिर उसमें उतर के पकड़ लेते हैं दरवाजा दरवाजा, या कपड़े से पकड़ लेते हैं, जाल से पकड़ लेते हैं। तो वो जो है ना मछली को पकड़ के उठाते नहीं थे, अलबत्ता उसको कैद कर लेते थे, यानी ले आते थे अपने अपने कंट्रोल में ले आते थे, फिर हफ्ते के दिन उठा लेते थे। तो ये जो जुमला है अल्लाह पाक का कि हफ्ते के दिन ही उनके लिए शिकार हराम था और हफ्ते के दिन ही मछली ऊपर आती थी, और जो हफ्ते का दिन नहीं था उसमें शिकार हलाल था और उस दिन ऊपर नहीं आती थी, तो ये क्यों था? जबकि शिकार मना है तो उसके एतबार से अल्लाह पाक की मदद यूं होना चाहिए था कि अगर हफ्ते के दिन वो शिकार करना भी चाहे तो ना मिलती। इसके बरखिलाफ ये है कि दूसरे दिनों में मिलना आसान नहीं था, उस दिन मिलना आसान था। इसके जवाब में अल्लाह ने एक बात फरमाई कि ये जो दुश्वारी हमने पैदा की थी हमारे हुक्म पर चलने की, हमारे हुक्म पर चलने में उनको प्रॉब्लम किया, इन्हें चलना मुश्किल कर दिया। कदारी का नबलूहुम बीमा कानू यफ सुकून, उनके फिस्क के सबब से हमने उनको इस आजमाइश में डाला। इससे उलमाए किराम ने यह बयान फरमाया है कि अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए जो दुश्वारी असल आ जाती है, और ऐसी सख्तरीन दुश्वारी की अमल अल्लाह के हुक्म पर जमना, अल्लाह के हुक्म पर कायम रहना मुश्किल हो जाए, ये अल्लाह के अजाब का हिस्सा होता है, सजा का हिस्सा होता है। जैसे उनके साथ सजा का ये निजाम था। अच्छा, ये बीमारी इस कौम में जो है ना हमेशा से और आज भी है। कौन सुना रहे थे? आप ही सुना रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले जो हैं, उनकी एक खातून किसी वजह से अचानक उसका विग जो है ना वो हट गया, सर का बालों का, तो वो टकला था पूरा, चिकनी हंडी कुछ भी नहीं था। उनका ये क्या है? तो कहने के ये है कि हमारे मजहब में बाल जाहिर करना जायज नहीं है शादीशुदा औरत के लिए, कैद भी है, बाल जाहिर करना जायज नहीं है। तो हमने ये तरीका इख्तियार किया कि न रहे बांस न बजे बंसरी, हमने बाल ही निकाल दिए, अब हम बीज लगाते हैं, ये है आर्टिफिशियल। तो ये तो वो बाल नहीं है जिस पर अल्लाह का हुक्म लगे, ये तो वो बाल नहीं है जिस पर अल्लाह का हुक्म लगे। और लोगों को भी देखने में ये है कि भाई ठीक है सबके साथ अपन भी, तो बोले हम इस तरह खुदा का हुक्म पूरा करते हैं, ये उसने तकलीफ की हमारे साथ बयान। ऐसी ऐसी चीजें हैं, और गेम किसके साथ? अल्लाह पाक के साथ, गेम अल्लाह पाक के साथ। मजहब तो अल्लाह की चीज है, मजहब तो अल्लाह के अवामिर का नाम है। तो ये तदबी, ये जाहरी मक्कारियां जो है ना, ये मक्कारियों का इस लेवल तक आ जाना, ये एक चीज होती है। हमारे अंदर भी ऐसे बहुत से गेम चलते रहते हैं, उसका कोई अंदाजा नहीं हो रहा होता है। नफ्स हमारा बड़ा शरीर होता है, मुत्तकी को तकवे के रास्ते से, दीनदार को दीनदारी के रास्ते से, मुखलिस को इखलास के रास्ते से, इखलास के रास्ते। इसीलिए अफकारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह एक मतलब वाज में उस हदीस को उन्होंने बयान फरमाया था, हदीस के उन्वान से, कि सारे के सारे लोग हलाकत में हैं सिवाय उलमा के, अन्नासु हलका इल्ल आलिमून, आलिम के अलावा कोई आदमी हलाकत से बचना मुश्किल है। वह आलिमून कुल्लुहुम हलका इल्ल आमिलून,
और आलिम सारे के सारे हलाक होने वाले हैं सिवाय आमिलीन के, जो अमल करने वाले हैं इन पर। वला आमिलून कुल्लुहुम हलका इल्ला मुखलिसून, और आमिल भी सारे के सारे खराब होने हलाक होने वाले हैं सिवाय मुखलिसीन के। वल मुखलिसून अला खतरिन अज़ीम, और मुखलिस हमेशा एकदम रिस्क पे रहते हैं। तो ये जो मरहला है कि अपनी निगरानी होती रहे, कोताहियों हमारे कोताहियों का की सही तशखीस होती रहे, और कोई हमें बताने वाला हो, हम किसी से पूछने वाले हों, मशवरा लेने वाले हों, अपनी कोताहियों को झांक के देखने की सलाहियत पैदा हो और अपनी कोताहियों को खुद नजर आए। अभी यह है कि जब तक मश्क नहीं होती ना, आप झांक के देखिए मेरे में क्या क्या बुराई है, तो आपको शायद ही कुछ पकड़ लो। लेकिन एक बात है, जब वो चीज नजर आने लगती है उस बंदे को, और ये नजर कब आती है, जब तकवा तहारत बढ़ता है, तो जब नेकी और तकवा और तहारत बढ़ता है तब वो दिखती है। तो फिर ये है कि आदमी अपने को कमीना भी देख रहा, हरीस भी देख रहा, मुतकब्बिर भी देख रहा, रियाकार भी देख रहा, तम्मा भी देख रहा, बेसब्र भी देख रहा, बेशुक्र भी देख रहा है, ला हौला वला कुव्वता, फिर मैं क्या नहीं हूं ये बोलता है। जितना ज्यादा तकवा परहेजगारी में इजाफा हो रहा है, उसके बाद ये हुक्म लगाता जाता है कि मेरे से ज्यादा कमीना कौन है, मेरे से ज्यादा खबीस कौन है, मेरे से ज्यादा गंदा कौन है। ये वो जगह होती है कि जहां पर बड़े बड़े बुजुर्ग अपने कलाम के आखिर में लिखते हैं, ये कमीना, ये फला, हजरत शेख उल हदीस ने फजाइल अमल में कैसे लिखा है, ये सियाकार, ये रूसिया, फला फला। क्यों बोलते हैं ये लोग, झूठ क्यों बोलते हैं? हमारे नजदीक तो बहुत मुत्तकी परहेजगार है, अल्लाह वाले हैं ना, कहीं झूठ क्यों बोल रहे हैं लोग? वो झूठ नहीं है, वो सच भी नहीं है। सच इस माना में नहीं है कि वो मुब्तला नहीं है उसके अमल में, मुतासिर नहीं है वो उस, लेकिन नफ्स की जो सिफात, जब नफ्स का मुशाहदा होने लगा तो नफ्स तो अपनी सिफतों के साथ मुशाहद होगा, नफ्स अपनी हकीकत के साथ में मुशाहद होगा, तो नफ्स की हकीकत में तो यही चीजें रखी हैं। वो उनके साहिब मालिफत होने की वजह से नहीं कर रहा जुमला। वो अहलुल्ला जानते हैं कि ये आदमी बोल सकता है उसी वक्त में जब उसको दिख रहा है नफ्स, उसने नफ्स को पहचान लिया, तो नफ्स जब तक है जब तक वो उसको देखता है, सिर्फ उससे मुतासिर होने नहीं होने की बात है। बोतल के अंदर सांप है रखा हुआ, अपने अपने हाथ में पकड़ा हुआ है उसको, तो सांप तो है ना भाई, है बोतल में, तो मुतासिर नहीं हो रहा आदमी, लेकिन मेरे पास सांप है बोला तो बुरा है, वैसी कैफियत है वो। जहां नफ्स होगा वहां शरारत है, जहां नफ्स होगा वहां इस्लाम मजहब से दुश्मनी है, जहां नफ्स होगा वहां शरीयत से मुखालिफत है। नफ्स कहते ही उस कुव्वत को जो शरीयत पर चलने में रुकावट डाले, उसका तज़किया होता है तो फिर वो मुतमईना बनता है, उसकी सिफत बदलती है, उस पर बड़ा इनाम है, बड़ा इकराम है, वो मेहनत उसी की करनी होती है। तो इसलिए ये रास्ता ऐसा है मेरे बुजुर्गों और मेरी बहनों के, मजहब पर सही तरीके पर अपनी हकीकत के साथ में आमिल होने की जो कोशिश की जाती है, अमल करने की जो कोशिश की जाती है, और अपने आप को जाहिर और बातिन दोनों से अल्लाह की मर्जी के मुताबिक बंदा बनने की, बंदी बनने की जो कोशिश की जाती है, उसके लवाजिमात में से ये बात है कि किसी से ताल्लुक हो इस्लाम, उसके बगैर काबू में आती नहीं है, किसी के नहीं आती, इल्ला माशाल्लाह, एक्सेप्शन हर चीज में होता है, एक्सेप्शन का कोई हुक्म नहीं हुआ करता। नादिरु कल मालूम, नादिर चीज कभी कभी होने वाली चीज मालूम ही के हुक्म में होती है, उसके एतबार नहीं, किसी के साथ बाई चांस बाई इतफाक ऐसा हो जाए। उलमा ने लिखा है कि वो भी बाई चांस नहीं होता, उसके पीछे दूसरे हकायक होते हैं, मगर अकालिब यह है, हम सब के लिए हुक्म यह है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम सच्चों के साथ रहो, इसीलिए फरमाया कि जो जरिया है वो इख्तियार करो, इत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहि वसीला, जो जरिया है अल्लाह ताला तक पहुंचने का उसको इख्तियार करो, और उस वसीले को इख्तियार करके फिर मुजाहिदा करो, मुजाहिदों की सबीली। इसीलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में हजरत साहबा को दिया गया, खाली नॉलेज नहीं दिया गया, और खाली सोहबत में भी नहीं दिया गया, इससे आगे भी है थोड़ा, वो ये है कि साहिब होने के साथ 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 रहना, एक है सोहबत का शर्म हो जाना कि साहिब,
नहीं, एक ये है कि इनके साथ में जम के बैठना, बस नफ्स का महल लरी हूँ ये वो नवाबहूँ बिलगदाती वलाशी। आप अपने आप को सबर के साथ में रखिए इन लोगों के साथ जो अपने रब को सुबह शाम पुकारते हैं। हुक्म हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, मगर ये ऐसा अजीब हुक्म है कि हुक्म हुजूर को है, काम दूसरों का है। जो अल्लाह ताला को सुबह शाम पुकारते हैं उनके साथ आप अपने आप को जमाइए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हुक्म दिया गया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हुक्म दिया गया, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हुक्म क्यों दिया गया? आपको क्या फायदा था इसमें? नहीं, आपको फायदा था ही। उन लोगों को जरूरत थी जो सुबह शाम जिक्र के आदि हैं कि उनको सोहबत मिले हुजूर की, तो उनको ये कहने के बजाय कि तुम आके बैठा करो, सरकार को यह फरमाया गया कि आप इनके साथ जम के बैठो क्योंकि आपकी सोहबत की जरूरत है इनको, और जम के बैठना है, आप इत्तेसाल रहना है, जाहरी तौर पर भी कुर्ब रहना है, तो फिर वो चीज मुंतकिल होती है। इसीलिए शेख की गैबत में अपने पीर नहीं होने की सूरत में उनके मकातिब हैं, उनके मवाइद हैं, उनके अहवाल हैं, अपने मामूलात हैं, लेकिन ये है कि उनके मौजूद होने का भी अपना एक खास असर होता है, वो भी वजह है उसके पीछे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हजरत साहबा को रंगा गया ना अल्लाह के अल्लाह पाक के इल्म से, अल्लाह पाक के सिफात से, अल्लाह पाक के अखलाक से बोलते हैं उसको, तखल्लुक़ भी अपना फिल्ला, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के अंदर जो कमालात थे उन कमालात से सहाबा को जो रंगा गया, वो रंगे जाने की का की तदबीर वही होती है। तो ये सिलसिला कि दीन की हकीकत से रंगना, और दीन के जौक और मिजाज से रंगना, दीन की मालूमात नहीं होनी है या दीन के कुछ काम आदमी में नहीं आए, नहीं बल्कि दीन से रंग जाना आदमी का अंदर बाहर पूरा, दीन की हकीकत से रंगीन होना, दीन के मिजाज से, उसके जौक से, उसके टेस्ट से रंगीन होना, उसको मुनसबिब होना कहते हैं, वो डिपेंड करता है तजकिये पर और तरबियत पर। वो इस जमाने में वो आमतौर पर जिसको हम पीरी मुरीदी कहते हैं उसी के साथ मुताल्लिक है। अब उसमें ढकोसले भी हो गए, धोखेबाजियां भी हो गई, शोपुटअप भी हो गई, जाहिरी काम चलाने की सूरतें भी हो गई, हकीकत भी मौजूद है, मगर यह कि साहब बहुत ज्यादा डुप्लीकेट माल आ गया है, बहुत ज्यादा ढकोसले हो गए हैं, मगर आपको छोड़ने की इजाजत नहीं, तलाश करो, लगे रहो, फाइंड आउट करो, इससे दीन का कमाल नसीब होता है। और जिसको दीन का कमाल मिल गया उसका काम बन गया, जिसको दीन का कमाल मिल गया उसको अल्लाह की रजा मिल गई, उसको अल्लाह का कुर्ब मिल गया, उसको जन्नत मिल गई, उसको हकीकी और अबदी कामयाबी मिल गई, वो इंसान कामिल हो गया, वो इंसान पाक साफ हो गया और पाकों के साथ जोड़े जाने के काबिल हो गया। जैसे पाक होता है उसको पाकों के साथ जोड़ दिया जाता है, और पाकों में पाक असल पाक अल्लाह पाक की जात पाक सुबहान अल्लाह की जात। तो जितना ज्यादा सफाई और पाकी आती है आदमी के अंदरून और बेरून में, उतना ज्यादा आदमी उस पाक जात के करीब होने लगता है। बस अपनी मुख्तसर जोरदार इशारे के साथ अपनी बात खत्म करता हूँ। अल्लाह पाक मुझे और आपके सबको मैं दुआ के पास आपका टाइम कौन सा है वो तो डिपेंड नहीं है, जो बीच वाला है तो हजार 3 बजे है चलना सुने اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات. ہم تمام کو اے اللہ تزکیے کی فکر کرنا نصیب فرما دے، تزکیے کی فکر عطا فرما دے،
हमारे दिल की बीमारियां और हमारे नफ्स की बीमारी, हमारे अंदरून की बीमारियों से ज्यादा फिक्र हमें फरमा दीजिए, उनकी हकीकत हम पर खोल दीजिए और ज़ाहिरी तौर पर जो बीमारियां उनको भी मुहब्बत दी बस फरमा दीजिए। करम का, रहम का, आफियत का, ये सब सहूलत का और आसानी का मामला फरमा दीजिए। अल्लाह हम सब की बेहतरीन आफियत के साथ में तरबियत फरमाइए। मौला करीम जो दीन के फराइज को अदा करने की सही तदबीरें हैं उन तदबीरों को अख्तियार करने वाला बना दी, उनके सही रौक और गुजार के साथ हमारे अंदर मुंतकिल फरमा दीजिए। अल्लाह हमसे राजी हो जाइए, हमें अपने से राजी फरमा दीजिए, ईमान का कमाल नसीब फरमा दीजिए, मसालिक नसीब फरमा दीजिए और अपने कलम से हसन खातिमा नसीब फरमा दीजिए। नसअलुक मिन खैरि मसालिक नबीक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ونعوذ بك من شر ما استعار منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بك يا أحد يا قيوم برحمتك نستغفرك وصل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.